अज्ञे पुल गई नाव, घिर आई संझा, सूरज डूबा सागर तीरे, धुंधले पड़ते से जल पंछी, भर धीरज से मूक लगे मंडराने, सूना तारा उगा चमक कर साथी लगा बुलाने। तब फिर सिहरी हवा लहरियां कापी, तब फिर मूर्छित व्यथा विदा की, जागी धीरे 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 धीरे। अज्ञे एक क्षण भर रहने दो मुझे अभिभूत, फिर जहां मैंने संजोकर और भी सब रखी हैं ज्योति शिखाएं, वहीं तुम भी चली जाना शांत तेजो रूप। एक क्षण भरा, लंबे सर्जना के क्षण कभी भी हो नहीं सकते। बूंद स्वाति की भले हो, बेधती है मर्म सीपी का उसी निर्मम त्वरा से, वज्र जिससे फोड़ता चट्टान को। भले ही फिर व्यथा के तम में बरस पर बरस बीते, एक मुक्ता रूप को पकते। अज्ञे चांदनी चुपचाप सारी रात सूने आंगन में जाल रचती रही। मेरी रूपहीन अभिलाषा अधूरेपन की मध्यम आंच में तपती रही। व्यथा मेरी अनकही आनंद की संभावना के मनश्चित्रों से परसती रही। मैं दम साधे रहा, मन में अलक्षित आंधी मचती रही। प्रातः बस इतना कि मेरी बात सारी रात उघड़कर वासना का रूप लेने से बचती रही। चंद्रकांत देवताली। मेरे होने के प्रगाढ़ अंधेरे को पता नहीं कैसे जगमगा देती हो तुम। मेरे होने के प्रगाढ़ अंधेरे को पता नहीं कैसे जगमगा देती हो तुम अपने देखने भर के करिश्मे से। कुछ तो है तुम्हारे भीतर जिससे अपने बियाबान सन्नाटे को तुम सितार सा बजा लेती हो समुद्र की छाती में। अपने असंभव आकाश में तुम आजाद चिड़िया की तरह खेल रही हो। अपने असंभव आकाश में तुम आजाद चिड़िया की तरह खेल रही हो, उसकी आवाज की परछाई के साथ जो लगभग गूंगा है। और मैं कविता के बंदरगाह पर खड़ा आंखें खोल रहा हूं गहरी धुंध में। लगता है काल्पनिक खुशी का भी अंत हो चुका है। लगता है काल्पनिक खुशी का भी अंत हो चुका है। पता नहीं कहां किस चट्टान पर बैठी तुम फूलों को नोच रही हो। मैं यहाँ दुख की सूखी आंखों पर पानी के छींटे मार रहा हूँ। हमारे बीच तितलियों का अभेद्य पर्दा है शायद। जो भी हो, मैं आता रहूंगा उजली रातों में, चंद्रमा को गिटार सा बजाऊंगा तुम्हारे लिए, और बसंत के पूरे समय बसंत को रूई की तरह धुनकता रहूंगा तुम्हारे लिए। चंद्रकांत देवताली। जिसकी आंखों से ओझल नहीं हो रहे खंडहर, समय के पंखों को नोच अपने अकेलेपन को तब्दील कर रही जो पतझड़ में। बिन दर्पण कुतर रही अपनी ही परछाई, घर के फाटक पर चस्पा कर दी सूचना, यहाँ कोई नहीं रहता, उसे पता तक नहीं। गाती हुई आवाजों के घर में कहीं कोई जी रहा है उसके लिए। जिसकी आंखों से ओझल नहीं हो रहे खंडहर, समय के पंखों को नोच अपने अकेलेपन को तब्दील कर रही जो पतझड़ में, उसे पता तक नहीं गाती हुई आवाजों के घर में कहीं कोई जी रहा है उसके लिए। चंद्रकांत देवताली। बहुत जरूरी है पहुंचना, सामान बांधते बमुश्किल कहते पिता। बेटी जिद करती, एक दिन और रुक जाओ ना पापा, एक दिन। पिता के वजूद को जैसे आसमान में चाटती कोई सूखी खुरदरी जुबान, बाहर हंसते हुए कहते, कितने दिन तो हुए, सोचते कब तक चलेगा यह सब कुछ। सदियों से बेटियां रोकती होंगी पिता को, एक दिन और एक दिन डूब जाता होगा पिता का जहाज।
वापस लौटते में बादल बेटी के कहे के घुमड़ते, होती बारिश आंखों से टकराती नमी, भीतर कंठ रुध जाता थके कबूतर का। सोचता पिता सर्दी और नम हवा से बचते, दुनिया में सबसे कठिन है शायद बेटी के घर लौटना। खोजने जो चला वह न तन लेके लौटा न मन लेके लौटा। है नहीं कोई कमी पर कुछ कमी सी लगती है दोस्त, है नहीं कोई कमी पर कुछ कमी सी लगती है दोस्त। मुस्कुराती आंख भी हर शबनमी लगती है दोस्त। है बिछुड़ तुझसे गई, है बिछुड़ तुझसे गई जब से उम्र की राधिका, तब से अपनी सांस तक भी अजनबी लगती है दोस्त। आह वह रूप वह यौवन वह निरी शोख छटा, जिसने देखी न तेरे दर से वो फिर दूर हटा। गोरे मुखड़े पे वो बिखरी हुई बालों की लटें, चांद को जैसे लिए गोद सावन की घटा। कफन बढ़ा तो किस लिए नजर तू डबडबा गई, सिंगार क्यों सहम गया बहार क्यों लजा गई। न जन्म कुछ न मृत्यु कुछ बस इतनी सिर्फ बात है, किसी की आंख खुल गई किसी को नींद आ गई। दो गुलाब के फूल छू गए जब से होंठ अपावन मेरे, ऐसी गंध बसी है मन में सारा जग मधुबन लगता है। रोम रोम में खिले चमेली, सांस सांस में महके बेला, पोर पोर से झरे मालती, अंग अंग जुड़े जूही का मेला। पग पग लहरे मान सरोवर, डगर डगर छाया कदम्ब की, तुम जब से मिल गए उम्र का खंडहर राजभवन लगता है। दो गुलाब के फूल छू गए जब से होंठ अपावन मेरे, ऐसी गंध बसी है मन में सारा जग मधुबन लगता है। छिन छिन ऐसा लगे कि कोई बिना रंग के खेले होली, यूं मदमाए प्राण की जैसे नई बहू की चंदन डोली। जेठ लगे सावन मन भावन और दोपहरी साँझ बसंती, ऐसा मौसम फिरा धूल का ढेला एक रतन लगता है। ऐसा मौसम फिरा धूल का ढेला एक रतन लगता है। दो गुलाब के फूल छू गए जब से होंठ अपावन मेरे, ऐसी गंध बसी है मन में सारा जग मधुबन लगता है। जाने क्या हो गया कि हरदम बिना दिए के रहे उजाला, चमके टाट बिछावन जैसे तारों वाला नील दुशाला। हंसता मलक हुए सुख सारे दुख के ऐसे ढहे कगारे, व्यंग वचन लगता था जो कल वह अब अभिनंदन लगता है। दो गुलाब के फूल छू गए जब से होंठ पावन मेरे, ऐसी गंध बसी है मन में सारा जग मधुबन लगता है। तुम्हें चूमने का गुनाह कर ऐसा पुण्य कर गई माटी, जन्म जन्म के लिए हरी हो गई प्राण की बंजर घाटी। पाप पुण्य की बात न छेड़ो, स्वर्ग नरक की करो न चर्चा, याद किसी की मन में हो तो मगहर वृंदावन लगता है। दो गुलाब के फूल छू गए जब से होंठ पावन मेरे, ऐसी गंध बसी है मन में सारा जग मधुबन लगता है। तुम्हें देख क्या लिया कि कोई सूरत दिखती नहीं पराई, तुमने क्या छू दिया कि बन गई महाकाव्य कोई चौपाई। कौन करे अब मठ में पूजा, कौन फिराए हाथ सुमरनी, जीना हमें भजन लगता है, मरना हमें हवन लगता है।
दो गुलाब के फूल छू गए जब से होठा पावन मेरे, ऐसी गंध बसी है मन में, सारा जग मधुवन लगता है। विश्व चाहे या न चाहे, लोग समझें या न समझें, आ गए हैं हम यहाँ तो गीत गाकर ही उठेंगे। हर नजर गमगीन है, हर होठ ने धुनी रमाई, हर गली वीरान जैसे हो की बेवा की कलाई। खुदकुशी कर मर रही है रोशनी तब आंगनों में, कर रहा है आदमी जब चांद तारों पर चढ़ाई। फिर दियों का दम न टूटे, फिर किरण को तम न लूटे, हम जले हैं तो धरा को जगमगा कर ही उठेंगे। विश्व चाहे या न चाहे, लोग समझें या न समझें, आ गए हैं हम यहाँ तो गीत गाकर ही उठेंगे। हम नहीं उनमें हवा के साथ जिनका साज बदले, साज ही केवल नहीं अंदाज और आवाज बदले। उन फकीरों सिरफिरों के हम सफर हम उम्र हम, जो बदल जाएं अगर तो तख्त बदले ताज बदले। तुम सभी कुछ काम कर लो, हर तरह बदनाम कर लो, हम कहानी प्यार की पूरी सुनाकर ही उठेंगे। विश्व चाहे या न चाहे, लोग समझें या न समझें, आ गए हैं हम यहाँ तो गीत गाकर ही उठेंगे। नाम जिसका आंख गोरी हो गई मैली स्याही, दे रहा है चांद जिसके रूप की रोकर गवाही। थाम जिसका हाथ चलना सीखती आंधी धरा पर, है खड़ा इतिहास जिसके द्वार पर बनकर सिपाही। आदमी वह फिर न टूटे, वक्त फिर उसको न लूटे, जिंदगी की हम नई सूरत बनाकर ही उठेंगे। विश्व चाहे या न चाहे, लोग समझें या न समझें, आ गए हैं हम यहाँ तो गीत गाकर ही उठेंगे। हम न अपने आप ही आए दुखों के इस नगर में, हम न अपने आप ही आए दुखों के इस नगर में, था मिला तेरा निमंत्रण ही हमें आधे सफर में, किंतु फिर भी लौट जाते हम बिना गाए यहाँ से, जो सभी को तू बराबर तौलता अपनी नजर में। अब भले कुछ भी कहे तू, खुश किया ना खुश रहे तू, गांव भर को हम सही हालत बताकर ही उठेंगे। विश्व चाहे या न चाहे, लोग समझें या न समझें, आ गए हैं हम यहाँ तो गीत गाकर ही उठेंगे। इस सभा की साजिशों से तंग आकर चोट खाकर, गीत गाए ही बिना जो हैं गए वापिस मुसाफिर, और वे जो हाथ में मिजराब पहने मुश्किलों की, दे रहे हैं जिंदगी के साज को सबसे नया स्वर। मोर तुम लाओ न लाओ, मोर तुम लाओ न लाओ, नेग तुम पाओ न पाओ, हम उन्हें इस दौर का दूल्हा बनाकर ही उठेंगे। विश्व चाहे या न चाहे, लोग समझें या न समझें। खोई खोई सी परेशानी किसी उलझन में, किसी फाइल पे झुकी होगी लिखावट मेरी। कुसरवा की वह अंधेरी सी हयादार गली, कुसरवा की वह अंधेरी सी हयादार गली, मेरे गुंजन ने जहाँ पहली किरण देखी थी, मेरी बदनाम जवानी के बुढ़ापे ने जहाँ जिंदगी भूख के शोलों में दफन देखी थी। और ऋषियों के नाम वाला वो नामी कॉलेज, प्यार देकर भी न्याय जो न दे सका मुझको, मेरी बगिया की हवा जो तू उधर से गुजरे, मेरी बगिया की हवा जो तू उधर से गुजरे, कुछ भी कहना ना, कुछ भी कहना ना, बस सीने से लगाना उसको, क्योंकि वह ज्ञान का एक तीर्थ है जिसके तट पर खेलकर मेरी कलम आज सुहागिन है बनी, क्योंकि वह शिवाला है जिसकी देहरी पर होके नतशीश मेरी अर्चना हुई है धनी। आज की रात बड़ी शोक बड़ी नटखट है। आज तो तेरे बिना नींद नहीं आएगी, आज तो तेरे ही आने का यहाँ मौसम है, आज तबीयत न ख्यालों से बहल पाएगी। देख
देख वो छत पे उतर आई है सावन की घटा, खेल खिलाड़ी से रही है आंख मिचौली बिजली, दर पे हाथों में लिए बांसुरी बैठी है बहार, और गाती है कहीं कोई कोयलिया कजली। पीऊ पपीहे की अपुरवाई या बादल की गरज ऐसे नस नस में तेरी चाह जगा जाती है, जैसे पिंजरे में छटपटाते हुए पंछी को अपनी आजाद उड़ानों की याद आती है। जगमगाते हुए जुगनू ये दिए आवारा इस तरह रोते हुए नीम पे जल उठते हैं, जैसे बरसों से बुझी सूनी पड़ी आंखों में ढीठ बचपन के कभी स्वप्न मचल उठते हैं। और रिमझिम ये गुनहगार या पानी की फुहार यूं किए देती है गुमराह वियोगी मन को, ज्यों किसी फूल की गोदी में पड़ी ओस की बूंद जूठा कर देती है भौरों के झुके चुंबन को। पार जमाना के सिसकती हुई बिरहा की लहर चीरती आती है जो धार की गहराई को। ऐसा लगता है महकती हुई सांसों ने तेरी छू दिया है किसी सोई हुई शहनाई को, और दीवानी सी चंपा की नशीली खुशबू आ रही है जो छन छन के घनी डालों से, जान पड़ता है किसी ढीठ झकोरे से लिपट खेल आई है तेरे उलझे हुए बालों से। अब तो आजा, अब तो आजा ओ कंबल पात चरण चंद्र बदन, सांस हर मेरी अकेली है दुकेली कर दे, सूने सपनों के गले डाल दे गोरी बाहें, सद माथे पे जरा गर्म हथेली धर दे। पर ठहर वो जो वहां लेटे हैं फुटपाथों पर, सर पे पानी की हर एक बूंद को लेने के लिए, उगते सूरज की नई आरती करने के लिए, और लेखों को नई सुर्खियां देने के लिए, और वह झोपड़ी छत जिसकी स्वयं है आकाश, पास जिसके की खुशी आते शर्म खाती है, गीले आंचल ही सुखाते जहां ढलती है धूप, छाते छप्पर ही जहां जिंदगी सो जाती है। पहले इन सब के लिए एक इमारत गढ़ लूं, फिर तेरी सांवली अलकों के सपन देखूंगा, पहले हर दीप के सर पर कोई साया कर दूं, फिर तेरे भाल पर चंदा की किरण देखूंगा, फिर तेरे भाल पे चंदा की किरण देखूंगा, फिर तेरे भाल पे चंदा की किरण देखूंगा। श्रीकांत वर्मा। मेरी माँ की डब-डब आंखें मुझे देखती हैं यूं, जलती फसलें कटती शाख। मेरी माँ की किसान आंखें, मेरी माँ की खोई आंखें मुझे देखती हैं यूं, शाम गिरे नगरों को फैलाकर पांखें, मेरी माँ की उदास आंखें। श्रीकांत वर्मा। गहरे अंधेरे में मध्यम आलोक का वृत्त खींचती हुई बैठी हो तुम, चूल्हे की राख से सपने सब शेष हुए, बच्चों की सिसकियां भीतों पर चढ़ती छिपकलियों सी बिछल गईं। श्रीकांत वर्मा। भागकर अकेलेपन से अपने, भागकर अकेलेपन से अपने तुम में मैं गया। सुविधा के कई वर्ष तुम में व्यतीत किए, कैसे कुछ स्मरण नहीं। मैं और तुम अपनी दिनचर्या के पृष्ठ पर अंकित थे, एक संयुक्ताक्षर। क्या कहूं, लिपि की नियति केवल निधि की नियति थी। तुम में से होकर भी, बस कर भी, संग संग रहकर भी बिल्कुल असंग हूं, बिल्कुल असंग हूं। सच है तुम्हारे बिना जीवन अपंग है, लेकिन क्यों लगता है मुझे प्रेम अकेले होने का ही एक और ढंग है। केदारनाथ अग्रवाल। जो जीवन की धूल चाट कर बड़ा हुआ है, तूफानों से लड़ा और फिर खड़ा हुआ है, जिसने सोने को खोदा लोहा मोड़ा है, जो रवि के रथ का घोड़ा है, वह जन मारे नहीं मरेगा, नहीं मरेगा।
जो जीवन की आग जलाकर आग बना है, फौलादी पंजे फैलाए नाग बना है, जिसने शोषण को तोड़ा शासन मोड़ा है, जो युग के रथ का घोड़ा है, वह जन मारे नहीं मरेगा, नहीं मरेगा। केदारनाथ अग्रवाल। ऐसे आओ जैसे गिर के श्रृंग शीश पर रंग रूप का क्रीट लगाए बादल आए, हंस माल माला लहराए और शिलातन कांति निकेतन तन बन जाए, तब मेरा मन तुम्हें प्राप्त कर स्वयं तुम्हारी आकांक्षा का बन जाएगा छवि सागर, जिसके तट पर शंख सीप लहरों के मणिधर आएंगे खेलेंगे मनहर और हंसेगा दिव्य दिवाकर। केदारनाथ अग्रवाल। दूर कटा कवि मैं जनता का, कच कच करता कचर रहा हूं अपनी माटी, मिट मिट कर मैं सीख रहा हूं गतिपल जीने की परिपाटी, कानूनी कर्तव्य से मारा जितना जीता उतना हारा, न्याय नेह सब समय खा गया, भीतर बाहर धुआं छा गया, धन भी पैदा नहीं कर सका, लूट खसोट जहां होती है, मेरी ताब वहां खोटी है, मिली कचहरी इज्जत थोपी, पहना थोथा उतरी टोपी, लिए हृदय में कविता थाती, मैं ताने हूं अपनी छाती। केदारनाथ अग्रवाल। आज नदी बिल्कुल उदास थी, सोई थी अपने पानी में, उसके दर्पण पर बादल का वस्त्र पड़ा था, मैंने उसको नहीं जगाया, दबे पांव घर वापस आया। कवि शिवमंगल सिंह सुमन। यह हार एक विराम है, जीवन महासंग्राम है, तिल तिल मिटूंगा पर दया की भीख मैं लूंगा नहीं, वरदान मांगूंगा नहीं। स्मृति सुखद प्रहरों के लिए, अपने खंडहरों के लिए यह जान लो मैं विश्व की संपत्ति चाहूंगा नहीं, वरदान मांगूंगा नहीं। क्या हार में क्या जीत में किंचित नहीं भयभीत में, संघर्ष पथ पर जो मिले यह भी सही वह भी सही, वरदान मांगूंगा नहीं। लघुता न अब मेरी छुओ, तुम हो महान बने रहो, अपने हृदय की वेदना मैं व्यर्थ त्यागूंगा नहीं, वरदान मांगूंगा नहीं। चाहे हृदय को ताप दो, चाहे मुझे अभिशाप दो, कुछ भी करो कर्तव्य पथ से किंतु भागूंगा नहीं, वरदान मांगूंगा नहीं, वरदान मांगूंगा नहीं। नहीं भरी। कवि शिवमंगल सिंह सुमन। प्यार जो तुमने सिखाया वो यहाँ पर बांध लाया, प्रीति के बंदी नहीं करते कभी फरियाद, जेल में आती तुम्हारी याद, बात पर अपनी अड़ा हूं, सींकचे पकड़े खड़ा हूं। ऐसी है प्रेम और मनुष्य और पर्वत श्रृंखला और सागर का ये पार्थिव यथार्थ, टकराव तुमुल संघर्ष एक निरंतर आंतरिक सम्मिलन की उपलब्धि, सहव्याप्ति का ये क्षण, मेरे अंदर जो ये अपनाव तनाव का, वही तो तू है हमारा निरुदा। कवि शमशेर बहादुर सिंह।
मेरा दिल अब आजमाया जाएगा, मुफ्त एक मशहर उठाया जाएगा। जाने जा ये जिंदगी होगी न जब जिंदगी से तेरा साया जाएगा। आज मैं शायद तुम्हारे पास हूं और किसके पास आया जाएगा। कौन मरहम दिल पे रखेगा भला, जख्म दिल किसको दिखाया जाएगा। मेरे सीने से लिपट कर सो रहो, आरजुओं को सुलाया जाएगा। कवि शमशेर बहादुर सिंह। वो अपनों की बातें, वो अपनों की खूबू, हमारी ही हिंदी, हमारी ही उर्दू। ये कोयल और बुलबुल के मीठे तराने, हमारे सिवा इनका रस कौन जाने। कवि गजानन माधव मुक्तिबोध। पता नहीं कब, कौन, कहाँ, किस और मिले, किस सांझ मिले, किस सुबह मिले। ये राह जिंदगी की जिससे जिस जगह मिले, है ठीक वही, बस वही आहते मेहंदी के जिनके भीतर है कोई घर। बाहर प्रसन्न पीली कनीर, बरगद ऊंचा, जमीन गीली। मन जिन्हें देख कल्पना करेगा जाने क्या। तब बैठ एक गंभीर वृक्ष के तले, टटोलो मन जिससे जिस छोर मिले। कर अपने अपने तृप्त अनुभवों की तुलना, घुलना मिलना। कवि गजानन माधव मुक्तिबोध। जब दोपहरी जिंदगी पर रोज सूरज एक जाबर सा बराबर रौब अपना गांठता सा है कि रोजी छूटने का डर हमें फटकारता सा, काम दिन का बांटता सा है। अचानक ही हमें बेखौफ करती तब हमारी भूख की मुस्तैद आंखें ही, थका सा दिल बहादुर रहनुमाई पास पाके भी बुझा सा ही रहा इस जिंदगी के कारखाने में। उभरता भी रहा पर बैठता भी तो रहा बेरूह इस काले जमाने में। जब दोपहरी जिंदगी को रोज सूरज जिन सा पीछे पड़ा, रोज की इस राह पर यूं सुबह शाम ख्याल आते हैं, आगाह करते से हमें या बेराह करते से हमें। ये सुबह की धूल सुबह के इरादों सी सुनहली होकर हवा में ख्वाब लहराती, सिफ्त से जिंदगी में नई इज्जत आब लहराती। दिलों के गुंबजों में बंद बासी हवाओं के बादलों को दूर करती सी। सुबह की राह के केसरिया गली का मुंह अचानक चूमती सी है कि पैरों में हमारे नई मस्ती झूमती सी है। सुबह की राह पर हम सीखचों को भूल इठलाते, चले जाते मीलों में मदरसों में फतेह पाने के लिए। क्या फतेह के ये ख्याल ख्याल हैं, क्या सिर्फ धोखा है, सवाल है। कवि गजानन माधव मुक्तिबोध। मैं बहुत दिनों से बहुत सी बातें तुमसे चाह रहा था कहना, और कि साथ यूं साथ साथ फिर बहना बहना बहना। मेघों की आवाजों से, कुहरे की भाषाओं से, रंगों के उद्भासों से, जो नभ का कोना कोना है बोल रहा धरती से, जी खोल रहा धरती से। त्यों चाह रहा कहना उपमा संकेतों से, रूपक से, मौन प्रतीकों से। मैं बहुत दिनों से बहुत सी बातें तुमसे चाह रहा था कहना, जैसे मैदानों को आसमान, कोहरे की मेघों की भाषा त्याग बेचारा आसमान कुछ रूप बदल कर, रंग बदल कर कहे।